स्टैंडर्ड 5th यूनिट 4 क्राइंग क्राइंग ओनली अ लिटिल बिट इज नो यूज यू मस्ट क्राई अंटिल योर पिलो इज सोक्ड देन यू कैन जंप इन द शावर एंड स्प्लैश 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 इट मीन्स दैट क्राइंग फॉर लिटिल बिट नो यूज वी मस्ट क्राई अंटिल योर पिलो इज सोक्ड आफ्टर दैट यू कैन जंप इन द शावर एंड टेक अ बाथ यानी थोड़ा सा रोने का कोई मतलब नहीं है तुम इतना रो कि तुम्हारा तकिया तुम्हारे आंसुओं से पूरी तरह भीग जाए तभी तुम खुश हो सकते हो और फव्वारे में या झरने में छप छपा कर सकते हो और खेल सकते हो देन यू कैन थ्रो ओपन योर विंडो एंड हा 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 एंड इफ पीपल से हे What's going on up there? Ha ha, sing back. Happiness was hiding in the last tear. I wept it. Ha ha. It means that poet wants to say that after crying, you can open your window and laugh. If people ask you what is going on up there, you should sing back that happiness is hiding in my last tear and I have wept it. तब आप अपनी खिड़कियों को खोल सकते हो और हंस सकते हैं यदि लोग पूछते हैं यह सब क्या हो रहा है तब आप हंसकर गाए खुशी तो मेरी अंतिम आंसू में छिपी थी जिसे रोककर निकाल लिया हा हा उसे पूछते फिर से खुश हो जाए यानी तुम्हारी प्रसन्नता तुम्हारी खुशी आखिरी आंसू में छिपी थी यानी आखिरी आंसू का बूंद प्रसन्न लेकर आया था मीन्स व्हाट पोएट वांट्स टू से ये समझाया है पोएट ने दैट व्हेन यू क्राई ऑल योर सोरोज सोरोज यानी दुख ऑल योर सोरोज विच इज इन यू इट कम्स आउट विथ योर टीयर्स एंड व्हेन यू सेटिस्फाइड By crying, and your heart becomes little light. And then you open your window and laugh, ha ha ha. Then people would ask you, why are you laughing? You can say that I have cried out all my sorrow and now I am happy. And you can keep on laughing. Every happiness is followed by grief. Means we can say that last drop of tear carried happiness. The poet is Galway Kinnell.